एक बार हाथी कालिया और भीम को उठाने आता है। वो खिड़की खोलता है और अपनी सूंड अंदर डालकर भीम को उठा देता है और कहता है, ए भीम, खेलने चलता है क्या? दोनों अंदर से देखते हैं हाथी पानी में खेल रहा होता है और उनको बुला रहा होता है। हाथी भीम को अपनी पीठ पर चढ़ाता है और ये देखकर कालिया रोने लगता है। फिर हाथी कालिया को अपनी पीठ पर चढ़ा देता है। फिर तीनों मस्ती से गार्डन में खेल रहे होते हैं और फिर वो दोनों को अपनी पीठ से उतार देता है। भीम की नजर बॉल पर पड़ती है। तीनों बॉल के साथ खेलते हैं। हाथी बॉल को उछालता है। फिर भीम बॉल को इतनी जोर से उछालता है कि बॉल सीधे जाके चांद पे टकरा जाती है।